ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸਹਿਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਪੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਪੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਦੇ ਅਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਟੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈਆ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈਆ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈਆ ਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇਹ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਪਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖਿਆ ਮੰਗੈ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਧਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਉਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਉਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਯਾਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਂ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਇਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਬਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸ਼ਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਪਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਝੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓਂ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਇੱਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦੇ ਆਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝਿਆ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੀਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਮਜ਼ੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਰੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੀਤਾ ਹੋਏ ਕੀਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੀਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣਾ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਇੱਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਇੱਕ ਵਾਰ
ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਜ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਜਪ, ਅਸੰਖ ਭਾਉ, ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ, ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਉ, ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁਖ ਵੇਦ ਪਾਠ, ਅਸੰਖ ਯੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ, ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਸੰਖ ਦਾਤਾਰ, ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਪਕਸਾਰ, ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਅਲੇ ਵਲਾਇਤਾਰ, ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਜ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਮੂਰਖੰਦ ਘੋਰ, ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ, ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ, ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਮਲੇਚ ਮਲ ਭਖ ਕਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਹਿ ਭਾਰ, ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਜ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਨਾਵ, ਅਸੰਖ ਥਾਵ, ਅਗਮ ਅਗਮ, ਅਸੰਖ ਲੋ, ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ, ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ, ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ, ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ, ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਬਖਾਣ, ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤੇ ਸਿਰ ਨਾਹੇ, ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤੇ ਤਿਬਾਹੇ, ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾਓ, ਵਿਣ ਨਾਵੈ ਨਾਹੀ ਕੁਤਾਓ। ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ, ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਭਰੀਆ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ, ਹੇ ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਆ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਆ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਹਿ ਰੰਗ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਓ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਓ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਹੋ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉਂ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਜ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਹਿ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣਾ, ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਾ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਆ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ, ਇੱਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ, ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰਾਏ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾ ਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੀਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਆ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਇਹ ਵੱਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤੇ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇ ਵੜ ਆਪ ਜਾਣਾ ਆਪ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕਿਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋ ਦਾ ਪਾਰ, ਕਿਤੇ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕਿਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕਿਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁਕਰ ਪਾਹੇ, ਕਿਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕਿਤੇ ਦੁੱਖ ਭੁੱਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੇ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋਂ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵੈ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲਾ ਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਅਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸਰੇ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੀਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕਿਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹ, ਕਿਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉੱਠ ਉੱਠ ਜਾਹੇ, ਇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਤੇਹ, ਦਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਆ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ।
ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਅਸੰਖਾ ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ ਗਾਵੈ ਤੁਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਜਾਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਤਾਰੇ ਸੇਹੀ ਤੁਧਰੋਂ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿਤਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਏ ਨਾ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮ ਪਤ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ ਨਿਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਯੋਗ ਦੋ ਏਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਬਹੁ ਲੱਖ ਹੋਏ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਆ ਹੈ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾਹੇ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜਿਆ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆ ਕਾਸਕੀ ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈ ਹੈ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਤਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀਏ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਤੈ ਸੋਨ ਪੰਚ ਪ੍ਰਵਾਣ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉੱਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਿਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਅੱਖ ਹੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਕਾੜਤ ਕੜੀ ਹੈ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੋਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘੜਤ ਘੜੀਆ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾ ਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਆ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਆ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ ਕਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰ ਤਿੰਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ ਤਾਂ ਕੇ ਰੂਪ ਮੈਂ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ ਨਾ ਉਹ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ ਜਿਨ ਕਹਿ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ
ਵੇਖਿਆ ਵਿਕਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਾਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਓ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਓ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ। ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ, ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਏ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿੰਨੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿੰਨੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਓਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੇ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲਖਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾ ਲਵਤਾਰ ਭੁਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਪਾਰ ਸਹਿ ਸਿਆਣਪਾ ਲਖ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕਿਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਏ ਕਿਵ ਕੂੜੈ ਟੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਸਤ ਗੁਰ ਆਇਓ ਸ਼ਰਣ ਤੁਹਾਰੀ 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 ਮਿਲੈ ਸੂ ਨਾਮ ਹਰ ਸੋਬਾ ਮਿਲੈ ਸੁਖ ਨਾਮ ਹਰ ਸੋਬਾ ਚਿੰਤਾ ਨਾਹੀ ਹਮਾਰੀ ਸਤਿਗੁਰ ਆਇਓ ਸ਼ਰਣ ਤੁਹਾਰੀ ਸਤਿਗੁਰ ਆਇਓ ਸ਼ਰਣ ਸੁਖ ਨਾਮ ਹਰ ਸੋਬਾ ਮਿਲੈ ਸੁਖ ਨਾਮ ਹਰ ਸੋਬਾ ਚਿੰਤਾ ਨਾਹੀ ਹਮਾਰੀ ਸਤਿਗੁਰ ਆਇਓ ਸ਼ਰਣ ਤੁਹਾਰੀ ਸਤਿਗੁਰ ਆਇਓ ਸ਼ਰਣ ਤੁਹਾਰੀ
ਅਵਰ ਨ ਸੂਜੇ ਦੂਜੀ ਠਾਹਰ ਅਵਰ ਨ ਸੂਜੇ ਦੂਜੀ ਠਾਹਰ ਹਾਰ ਨਾਮ ਹਰ ਸੋਬਾ ਮਿਲੇ ਸੁਖ ਨਾਮ ਹਰ ਸੋਬਾ ਚਿੰਤਾ ਨਾਹੀ ਹਮਾਰੀ ਸ੍ਰੀ ਸਤਿਗੁਰੁ ਆਇਓ ਸ਼ਰਨ ਤੁਹਾਰੀ ਸਤਿਗੁਰੁ ਆਇਓ ਸ਼ਰਨ ਤੁਹਾਰੀ ਸਤਿਗੁਰ ਆਇਓ ਸ਼ਰਨ ਤੁਹਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਆਇਓ ਸ਼ਰਨ ਤੁਹਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮਨ ਲੋਭੀ ਸੁਣ ਮਨ ਮੇਰੇ ਮਨ ਲੋਭੀ ਸੁਣ ਮਨ ਮੇਰੇ ਰੇ ਮਨ ਲੋਭੀ ਸੁਣ ਮਨ ਮੇਰੇ ਮਨ ਲੋਭੀ ਸੁਣ ਮਨ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵ ਦਿਨ ਰਾਤ ਸਦੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵ ਦਿਨ ਰਾਤ ਸਦੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵ ਦਿਨ ਰਾਤ ਸਦੇ ਸਤਿਗੁਰ ਪਚਮੂਏ ਸਾਕਤ ਨਿਗੁਰੇ ਗਲ ਜਮ ਫਾਸਾ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰ ਪਚਮੂਏ ਸਾਕਤ ਨਿਗੁਰੇ ਗਲ ਜਮ ਫਾਸਾ ਹੈ ਪਚਮੂਏ ਸਾਕਤ ਨਿਗੁਰੇ
मन लोभे सुन मन मेरे रे मन लोभे सुन मन मेरे सतगुरु से दिन रात सले सतगुरु से दिन रात सले
प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। रे मन लोभी सुन मन मेरे, इस बात में भी बहुत गलत फहमी है। इस एक पंक्ति को समझने के लिए एक दृष्टांत पहले बड़े ध्यान से सुनने का साथ संगत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, सारे बोलिए आवाज नहीं आ रही। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। रे मन लोभी सुन मन मेरे, एक दृष्टांत महापुरुष दिया करते थे बार बार समझाने के लिए इस पंक्ति को। राजा का दरबार है, सवाल उठा ऐसी कौन सी दलदल है, ऐसी कौन सी मन के रोग की दलदल है जिसमें एक बार इंसान फंस जाए फिर बाहर नहीं निकल सकता, धंसता ही जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो जो राज पंडित थे, राजा उनकी तरफ देखने लगा, भाई आप जवाब दो, आप ज्ञानी हो, महाज्ञानी हो, विद्वान हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर राज पंडित को जवाब सूझे नहीं। ऐसी कौन सी दलदल है जिसमें एक बार इंसान फंसना शुरू हो जाए फिर बाहर नहीं निकल सकता, बहुत मुश्किल है बाहर निकलना। जब राज पंडित को जवाब नहीं सूझा तो राजा क्रोधित हो गया, कहने लगा इतनी तनख्वाह लेते हो, इतना धन तुम्हें मैं देता हूं, तुम्हें इतनी छोटी सी बात का जवाब नहीं आता। 3 दिन देता हूं तुम्हें, या तो जवाब दो या तो तुम्हें कारागार में डाल दिया जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अभी राज पंडित उदास बैठा है, घर चला गया है। 1 दिन हो गया, 2 दिन हो गया, 3रा दिन आ गया, सोच रहा है कि नगर छोड़ के ही चला जाता हूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि अगर यहां रुका राजा जेल में डलवा देगा। तो राज्य छोड़कर जा रहा है, रास्ते में कौन मिल गया, एक अयाली बकरी चराने वाला। पंडित जी एक पेड़ के नीचे बैठे हैं थके हारे चल चल कर जंगल में, उदास हैं, जवाब नहीं आ रहा, घर बार छोड़कर जाना पड़ रहा है। अयाली ने देखा पंडित जी उदास है, पास आके कहने लगा मैं कोई सेवा कर सकता हूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पंडित जी पहले उदास हैं, परेशान हैं, कहने लगे भाई जा अपना काम कर, तू मेरी क्या मदद करेगा। अयाली कहने लगा बताओ तो सही, शायद मैं कुछ मदद कर सकूं। तो पंडित ने वो सवाल बताया जो राजा ने पूछा था कि ऐसी कौन सी दलदल है जिसमें इंसान फंसना शुरू हो जाए तो बाहर नहीं निकल सकता। वो अयाली कहने लगा मैं तो नीवी जात का, छोटी जात का आदमी, मुझे इतना ज्ञान नहीं कि मैं आपके सवाल का जवाब दे सकूं, पर आपकी तकलीफों का अंत कर सकता हूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आप ये राज्य छोड़ के दूसरे राज्य में जा रहे हो, मैंने एक साधु की सेवा की थी, उसने मुझे एक छोटे सा टुकड़ा दिया था पारस का। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। उसने मुझे टुकड़ा दिया था पारस का,
मेरे किस काम का, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मैं छोटा आदमी हूँ, पारस का सोना बना के क्या करूँगा। मैं जिसमें हूँ उस हाल में खुश हूँ, पर मैं पारस का टुकड़ा आपको दे देता हूँ ताकि जिस भी राज्य में जाओ आप सुख से रहो, बहुत जितना चाहो धन कमा लो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो पंडित जी खुश हो गए, कहने लगे दे पारस। अयाली कहने लगा मेरे मन की एक इच्छा है, जिस दिन मुझे पारस मिला मैंने सोचा था जो मेरा शागिर्द बनेगा, मेरा बड़ा मन था कि मैं गुरु बनूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरा जो शागिर्द बनेगा उसे मैं ये पारस का टुकड़ा दूंगा। पंडित कहने लगा मैं तेरा शागिर्द तो बन नहीं सकता, तू नीवी जात का, मैं ऊंची जात का पंडित ब्राह्मण, वो भी राज पंडित, मैं तेरा शागिर्द कैसे बन सकता हूँ। अयाली कहने लगा बस मेरे मन की भावना है, नहीं बन सकते तो ठीक है आप अपने रास्ते में अपने रास्ते। अयाली जाने लगा तो पंडित जी ने मन में सोचा यहाँ कौन देख रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यहाँ कौन देख रहा है, दो मिनट के लिए इसका शागिर्द बन जाता हूँ, पारस एक बार हाथ में आ जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पंडित जी ने आवाज दी ठीक है मैं तेरा शागिर्द बनने को तैयार हूँ, मैं तेरा शागिर्द तू मेरा गुरु, पारस दे। अयाली कहने लगा ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे थोड़ा गुरु शिष्य बन जाता है। मैं अपनी बकरी का दूध निकालूंगा एक कटोरे में, वो मैं पीऊंगा, मेरा जूठा आप पियेंगे, तो आप मेरे शिष्य में आपका गुरु। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पंडित जी कहने लगे ये तो हो ही नहीं सकता, मैं पंडित ब्राह्मण तेरा जूठा पीऊं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, नहीं हो सकता। अयाली कहने लगा नहीं हो सकता तो आप अपने रास्ते में अपने रास्ते। अयाली जाने लगा पंडित जी ने सोचा यहाँ कौन देख रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पारस साथ में आ जाएगा, थोड़ा जूठा पी भी लूंगा तो माफी मांग लूंगा भगवान से मंदिर में जाके किसका जूठा पिया था। पंडित जी ने आवाज दी ठीक है हे अयाली, मैं तेरा जूठा पीने के लिए भी तैयार हूँ, पारस दे, निकाल कटोरे में बकरी का दूध, तू पी फिर मैं पीता हूँ। अयाली मुस्कुरा के कहने लगा ऐसे थोड़ा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो समा तो गया, उस समय आपने बात नहीं मानी, अब कटोरे में दूध निकालूंगा बकरी का, पहले मैं पीऊंगा फिर मेरा कुत्ता पिएगा, उसका जूठा आपको पीना पड़ेगा, फिर पारस दूंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पंडित जी कहने लगे ये तो किसी कीमत पर नहीं हो सकता, मैं और कुत्ते का जूठा पीऊं, तेरा पीने को तैयार हो गया, कुत्ते का नहीं पी सकता, जा अपना काम कर। अयाली जाने लगा, थोड़ी दूर गया, पंडित जी ने सोचा एक बार कुत्ते का जूठा पीना है सिर्फ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पारस हाथ में आ जाएगा, जितना चाहे सोना बना लूंगा, सबसे धनवान बन सकता हूँ, क्या फर्क पड़ता है एक बार कुत्ते का जूठा पी लूंगा। इसका जूठे पीने की माफी मांगनी थी, कुत्ते के जूठे पीने की भी माफी मांग लूंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पंडित जी ने आवाज दी अयाली रुक जा, मैं तेरे कुत्ते का जूठा पीने के लिए भी तैयार हूँ, पारस दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अयाली मुस्कुरा पड़ा, कहने लगा पंडित जी मैं छोटा सा आदमी, मेरे पास कहाँ से पारस आया, मैं तो आपके आपके सवाल का जवाब दे रहा था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये है आपके सवाल का जवाब जो राजा ने पूछा कि ऐसी कौन सी दलदल है जिसमें आदमी धसना शुरू कर दिया तो धसता ही चला जाता है, वो है लोभ की दलदल। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। लोभ लालच ये दलदल ऐसी है, एक बार एक पैर इंसान ने इसमें रखा तो धसता चला जाता है, ये वाणी भी कह रही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक, ये जो शब्द पढ़ रहे हैं लोभ, रे मन लोभी सुन मन मेरे, ये बहुत बड़ी गलत फहमी है कि हमें लगता है हम लोभी नहीं है, आज विचार जब सुनेंगे ना कपाट खुल जाएंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
हम सब लोभी हैं किसी ना किसी प्रकार के, हम सब। वाणी कहती है प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और दूसरी आगे गुरु अर्जन देव जी महाराज इसके बारे में क्या कहते हैं, कबीर जी कहते हैं, भाई गुरुदास जी क्या कहते हैं, गुरु नानक पातशाह क्या कहते हैं कि लोभ से छुटकारा कैसे पाया जाए, लोभ करता क्या है, लोभ किस कितने प्रकार का होता है, और आखिर में लोभ से छुटकारा कैसे पाया जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आओ गुरु नानक मेहर करें, इस प्रकरण को सुनकर जो वाणी द्वारा हमें आज ज्ञान मिलेगा, गुरु नानक मेहर करें हमारे अंदर से लोभ खत्म हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि गुरु नानक पातशाह कहते हैं जब तक तेरे अंदर इतनी मात्रा में भी रंचक मात्र भी लोभ है ना, तेरा जन्म मरण खत्म नहीं होगा, तो जन्म भी लेता रहेगा मरता भी रहेगा, तेरा आना जाना नहीं खत्म होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्या कहते हैं गुरु अर्जन देव जी महाराज, सन्मान कीजिए। जो कुकर हर काया तावे देह दिस जाए, लोभी जंत न जाने पक अपक सब खाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो कुकर हर काया तावे दह दिस जाए, लोभ को पागल कुत्ते से तुलना की है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हल्का हुआ कुत्ता होता है ना, जिसे देखो काटने दौड़ता है, पागल कुत्ता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसका दिमाग काम करना बंद कर जाता है, इसीलिए उसे गोली मार दी जाती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। म्युनिसिपालिटी वाले ऐसे कुत्ते को गोली मार देते हैं जो पागल हो जाए, हल्का जाए। गुरु अर्जन देव जी महाराज कहते हैं लोभ भी, जिस आदमी के अंदर लोभ पैदा हो गया, वो गलत क्या है सही क्या है पहचान खत्म हो जाती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कौन सा धन घर में लाना है कौन सा धन नहीं लाना, पहचान खत्म हो जाती है। ध्यान से समझना बात को, पाछा कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा। कौन सा धन घर में लाना है कौन सा नहीं लाना है, फर्क होता है साथ संगत जी। गलत धन का एक पैसा घर में आ जाए पूरे घर को बर्बाद करके रख देता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर जिसके अंदर लोभ जाग जाए, वो इस बात का निर्णय नहीं कर पाता कि ये धन घर में लाना है या नहीं, पख अपख सब खाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सही गलत सब चलता है उसे सब। इसलिए पाछा कहती रे मन लोभे सुन मन मेरे, रे मन लोभे सुन मन मेरे, सतगुर से दिन रात सवेरे, सतगुर से दिन रात सवेरे, रे मन लोभे सुन मन मेरे, मन लोभे सुन मन मेरे, रे मन लोभे सुन मन मेरे, सतगुरु
प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब ये समझने की कोशिश करें कि लोभ कहते किसे, क्योंकि हमें बहुत गलतफहमी है। पातशाह समझाते हैं लोभ कई प्रकार का होता है। किसी दूसरे की चीज को हासिल करने की इच्छा, ध्यान देना, एक चीज दूसरे के पास है, मन करता है वो चीज मेरी हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, ये लोभ है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, ये लोभ का एक प्रकार है। आपको गाड़ी चाहिए, गाड़ी ले रहे हैं, ये लोभ नहीं है। आपका मन करता है, आप मेहनत कर रहे हो उसके लिए, वो लोभ नहीं है। पर दूसरे की गाड़ी चाहिए जो उसके पास है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, लोभ है। कोई चीज चाहिए आपको, वो लोभ नहीं है, पर बिना मेहनत के चाहिए, ये लोभ है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। लोभ को समझने की कोशिश करें, लोभ होता कितने प्रकार का है। हम किसी चीज के लिए मेहनत कर रहे हैं, हमें वो घर चाहिए, वो गाड़ी चाहिए, कोई पोजीशन चाहिए, मेहनत कर रहे हैं उसके लिए, वो लोभ नहीं है। पर बिना मेहनत के लिए की कर रहे चाहिए, बिना मेहनत के, ये लोभ है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महापुरुष वचन किया करते थे, जो लोग नौकरी करते हैं, कोई भी काम करते हैं, जितनी उनकी तनख्वाह है उतना काम नहीं करते, ध्यान देना, जितना समय देना चाहिए उतना समय नहीं देते, काम चोर हैं, लोभी हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि बिना मेहनत के वो धन उतना ही चाहते हैं, सैलरी उतनी ही चाहिए, काम कम करना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब जरा विचार कीजिए, हम लोभी हैं कि नहीं? क्या हम जहां काम करते हैं उसको अपना 100% देते हैं? नहीं देते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर कोई 100% देता हो तो अपने फील्ड में सबसे टॉप पर होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, चाहे वो कोई भी फील्ड क्यों ना हो। ये गुण है कर्ता पुरख। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मूल मंत्र पढ़ते हैं ना, एक ओंकार सतनाम कर्ता पुरख। ये कर्ता पुरख मूल मंत्र जपते क्यों है? ताकि ये गुण हमारे अंदर आ जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्यों दास कहता है तेरा माला मूल मंत्र करो? बाबा नंद सिंह जी के वचन है, तेरा माला। बाबा नंद सिंह जी वचन करते छह माला, कम से कम बच्चा भी हो ना 7 साल के बाद वो भी 6 माला मूल मंत्र करे। क्यों मूल मंत्र क्यों जपते हैं? मूल मंत्र है क्या? गुरु नानक के गुणों का विस्तार है, निरंकार के गुणों का। और जब हम ये मूल मंत्र जपते हैं, ये गुण हमारे अंदर प्रवेश करने शुरू हो जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आज सच नहीं बोलते, बोलने की हिम्मत नहीं है, पर जपेंगे सतनाम, अंदर सच प्रवेश कर जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कर्ता पुरख, सब कुछ उसकी सृष्टि कुदरत ने बनाया, उस निरंकार ने। एक मिस्टेक निकाल के दिखाओ उसके सृष्टि में, एक भी गलती नहीं है, ये कर्ता पुरख के गुण है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमारे काम में हजारों गलतियां होती हैं, ये गुण आ जाएगा जिसके पास ये मूल मंत्र होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बिना मेहनत के किसी चीज को पाने की कोशिश करना लोभ है। इसीलिए लोभी आदमी का गुरुद्वारे मंदिर मस्जिद जाना भी परवान नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि उसके दान देने के पीछे भी लोभ है। बात को गहराई से पकड़ना, लोभी आदमी गुरुद्वारे में जाके 10 रुपए गोलक में डाल के अंदर अंदर जानते थे कि जिनके पास में आया ये पूर्ण महापुरुष है, मैं तो केवल दिखावे का महापुरुष हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्यों?
अकेले में समय मांगा और जाके अपनी बात आगे रखी। कहने लगे, महापुरुषों मैं जब कथा करता हूँ तो हजारों लोग सुनते हैं बैठकर, लोगों को कहता हूँ नाम जपो, पर सच बात तो ये है जब मैं नाम जपता हूँ मेरा मन नहीं लगता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब मैं संगत में यह बात बता नहीं सकता, लोग बोलेंगे ये तो संत है इसका मन कैसे नहीं लगता, पर मैं आपको सच कह रहा हूँ कि मेरा मन नहीं लगता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो महापुरुष गंभीर हो गए, पूरन महापुरुष। कह लगे ऐसा होना तो नहीं चाहिए, जो आदमी इतनी संगत को जोड़ रहा हो उसका मन कैसे ना जुड़े, कहीं तो कोई कमी है, कोई बीमारी है। तो वो कहने लगे जो दूसरे संत थे कि अगर बीमारी बता दी है आप ढूंढो, डॉक्टर हो आप, बड़े महापुरुष हो, मुझे बताओ मेरी गलती कहाँ, मैं ठीक करूँ ताकि जो उपदेश मैं संगत को देता हूँ उसे कमा भी सकूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक, सारे जोर से बोलिए धन गुरु नानक। अब महापुरुषों ने अपने सेवादारों को बुलाया, कहने लगे जरा जब ये थोड़ा ध्यान दो, थोड़ा पता करो ये करते हैं क्या है पूरा दिन। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, इनको फॉलो करो। सेवादारों ने दो दिन बाद आके बताया महापुरुषों, जब ये समय मिलता है अपने कमरे में चले जाते हैं और कमरे में इनके पास एक गठड़ी है और गठड़ी के अंदर एक हीरा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो गठड़ी को पकड़ कर बैठे रहते हैं, हीरे को बाहर निकालते हैं, उसे सहलाते रहते हैं, बड़े प्यार से देखते हैं, फिर गठड़ी में बांध देते हैं और गठड़ी को अलमारी में रख देते हैं। इनका ध्यान पूरा समय गठड़ी में लगा रहता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हाँ, दो पंक्तियां पढ़ लेते हैं फिर विचार आगे बढ़ाते हैं। रे मन लोभे सुन मन मेरे, मन लोभी सुन मन मेरे, मन लोभी सुन मन मेरे। ओ सतगुर से दिन रात सवेरे, सतगुर से दिन रात सवेरे। रे मन लोभी मन मेरे, मन लोभी सुन मन मेरे, मन लोभी सुन मन मेरे, मन लोभी सुन मन मेरे। सतगुरु सेव दिन रात सदे, सतगुर पच मोए साकत निगुरे गल जम फासा है, पच मोए साकत निगुरे गल जम फासा है। सतगुर पच मोए साकत निगुरे गल जम फासा है, पच मोए साकत निगुरे गल जम फासा है। रे मन लोभी मन मेरे, मन लोभी सुन मन मेरे, रे मन लोभी सुन मन मेरे, मन लोभी सुन मन मेरे।
से दिन रात सदे सतगुरु शिव दिन रात सदे जब महापुरुषों को पता चला कि ये जो इनका मन नहीं टिकता, सवाल लेकर आए हैं पर कमरे में जाकर हीरे को सहलाते रहते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महापुरुषों ने जब वो कथा कर रहे थे, प्रवचन कर रहे थे, उनके कमरे का ताला तोड़कर वो हीरा चोरी कर लिया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बड़े ध्यान से समझना, बहुत ज्ञान है इस घटना में। जो लोग कहते हैं कि नाम जपने में मन नहीं लगता, बड़े ध्यान से सुने इसे। वो जब कथा करके अपने कमरे में गए, वो संत देखा ताला टूटा हुआ है, घबरा गए, पोटली खोली हीरा नहीं, मायूस हो गए, उदास हो गए, एकदम डिप्रेशन में चले जैसे हो गए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सुबह सुबह रोज वो महापुरुष और ये संत नदी किनारे सैर किया करते थे। आज जब सैर कर रहे हैं तो वो महापुरुष पूछने लगे, उदास क्यों? तो बताया कि मेरे पास एक बेशकीमती हीरा था, कई सालों से मेरे पास था, मैंने संभाल के रखा था, दुख सुख में काम आएगा, बेशकीमती है, लाखों रुपए का था, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो मेरे कमरे से चोरी हो गया है। तो महापुरुषों ने अपनी जेब में से वो हीरा निकाला, क्या यही है वो? खुश हो गए संत, हाँ यही है। आपके पास कैसे आया? कहने लगे हमने ही निकाला। कहने की कितनी बड़ी मूर्खता कर रहे थे तुम हो संत, फकीर आदमी, ना तुम्हारा घर, ना गृहस्थी, ना बाल बच्चे, कोई नहीं, फिर हीरा संभाल के बैठे हो, गुरु पे भरोसा नहीं? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और इतना उस पे मोह है हीरे में कि बार बार कमरे में जाके हीरा ही देखते रहते हो, और जब तक इस मोह से नहीं छूटोगे तब तक नाम जपने में मन कैसे लगेगा? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो संत सारी बात सुन रहे हैं, आखिर में कहते मेरा हीरा दे दो, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महापुरुष 5-10 मिनट समझाते रहे, जब नहीं समझे हीरा उठा के उन्होंने नदी में फेंक दिया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हैरान हो गए वो संत कि मेरा हीरा नदी में फेंक दिया, नाराज होकर अपने कमरे में चले गए, मन बैराग में आ गया कि मेरा हीरा गया। पर अगले दिन सुबह नाम जपने में मन लगने लगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। थोड़े दिनों बाद और लगने लगा और मन जुड़ गया गुरु के चरणों से। फिर आकर महापुरुषों के पैर ही पड़े, कहने लगे अब बात समझ में आई कि मन क्यों नहीं जुड़ रहा था, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये घटना ऐतिहासिक भी है, संत अतर सिंह जी मस्तु आने वाले दास पहले शायद बता भी चुका है। जब हजूर साहब में गए भक्ति करने, तप करने, जल में खड़े हो जाते थे,
गोदावरी के जल में छाती तक और मूल मंत्र का अभ्यास करते थे पूरा पूरा दिन। इतिहास में कई बार लिखा है कई कई दिन पानी से बाहर नहीं निकलते थे, मूल मंत्र का जाप करते थे। वो अपनी कथा अपनी किताब में उनके घटना आती बताते थे कि जब मैं वहां गया तो मेरे पास याद नहीं मुझे 100 रुपए की बात है कि 500 रुपए की कुछ रकम थी जो मैंने पेड़ के नीचे खोद के दबा के रखी थी कि एमरजेंसी में काम आएंगे पैसे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, भूख लगेगी कुछ खाना होगा किसी चीज की जरूरत होगी दवाई चाहिए होगी, तो मैंने वो पैसे पेड़ खोद के जब कोई नहीं देख रहा था वहां दबाकर मैं नाम जपने आ गया। एक दिन हो गया, दो दिन हो गया, बार बार ध्यान वहीं जाता था कि कोई कोई पैसे निकाल ना ले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, करने गए हैं तप पर सुरती कहां पर है? कहते नाम जप रहा हूं मूल मंत्र का पाठ कर रहा हूं पर सुरती बार बार जाती, किसी ने देखा तो नहीं पैसे दबाते हुए। आखिर में कहने लगे सुबह हुई रात भर परेशान रहा, जाके वो पैसे लिए जरूरतमंदों में जाकर बांटे तब जाकर कहीं सुरती जुड़ी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो ये सवाल करते थे, कहते थे जब एक माँ एक संत के रास्ते पे चलने वाला इंसान जब 100 रुपया दबाकर मन नहीं जोड़ पाया परमात्मा से, तो हम लोग जो लाखों करोड़ों इकट्ठे करके बैठे हैं फिर हम सवाल पूछते हैं महापुरुषों मन नहीं जुड़ता? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर नहीं भी है तो पाने की इच्छा रख के बैठे? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। देखिए सत्संग जी ध्यान से समझना, गुरु नानक पातशाह ने लोभ विषय नहीं कहा है कि जरूरत हर इंसान को पूरी होनी चाहिए। पवन हंस सिंह जी कहते थे सिख राजा हो मांगता ना हो देने वाला हो, लोभ का मतलब क्या है? बड़ी गहराई से समझना इसको। तीन मतलब पहले दास बता चुका है, बिना मेहनत के किसी चीज को पाने की कोशिश करना, किसी दूसरे की चीज की पाने की कोशिश करना, ये लोभ है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आप कुछ हासिल करना चाहते हो उसके बदले कोई मेहनत नहीं करना चाहते, वो लोभ है। नाव पानी में रहे पानी नाव में ना आए, गृहस्थी में रहो सब कुछ चाहिए पर गृहस्थी को यहाँ पर मत आने दो, गाड़ी है चाहिए गाड़ी में बैठो कहीं गाड़ी यहाँ ना बैठ जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाव पानी में रहे कोई फर्क नहीं पड़ता, पानी नाव में आ गया नाव डूब जाएगी। अटैचमेंट नहीं रखनी है, फर्ज निभाना है, ये मूल सिद्धांत है गुरु नानक पातशाह का मूल। क्या कह रहे गुरु अर्जन देव जी महाराज? रे मन लोभी सुन मन मेरे, सतगुरु सेव दिन रात, सवेरे नहीं है सदेरे है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दिन रात सदेरे, सदेरे का मतलब होता है सदा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर लोभ से छूटना चाहता है तो एक ही तरीका है, एक ही, सतगुर सेव दिन रात सदेरे, सतगुर सेव दिन रात सदेरे। रे मन लोभे सुन मन मेरे, सतगुरु सेव दिन रात सदेरे, सतगुरु सेव दिन रात सदेरे।
बोलिए धन गुरु नानक, सारी बोलिए धन गुरु नानक। कबीर जी बड़े अनोखे ढंग से समझा रहे हैं, ये ढंग बाबा नानक सिंह जी भी अपनाते थे। श्रवण कीजिए। कबीर की चढ़ आटा गिर पड़ा, पीसत पीसत चापिया सोई निभिया साथ। यहां से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कबीर जी समझा रहे, पुराने जमाने का उदाहरण दे रहे। पुराने जमाने में लोग आटा पीसने एक चक्की होती थी गांव में, पुराने जमाने के गांव में, पंजाब में आज भी ऐसे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कई जगह पर है। अपने अपने घर से लोग गेहूं ले जाते थे, चक्कियां होती थी एक जगह पर रखी हुई, सब मिलकर पीसते थे। जो लेडीज होती थी वो आटा चक्की पीसती थी और बातें करते करते आपस में कुछ दाने चबा लेते थे, आटा पीसते पीसते गेहूं खा लेती थी साथ में। कबीर जी उदाहरण दे रहे हैं, आटा पीस रही है, आटा पीसते पीसते कुछ दाने उसने चबा लिए। अब आटा पीस लिया, वापस आ रही आटा पीस के उठा के, रास्ते में कीचड़ है, पैर फिसला, सारा आटा कीचड़ में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कबीर जी कहते हैं जितना पीसा था, इतनी मेहनत की थी, सारा व्यर्थ चला गया, पर जो दाने चबा लिए थे बस वही सार्थक हुए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो दाने चबा लिए थे, कबीर जी समझा रहे हैं, वो तो व्यर्थ नहीं हुए, वो उसने खा लिए, बाकी बेचारे व्यर्थ चला गया। कबीर जी उदाहरण दे रहे हैं लोभी इंसान की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। लोभी इंसान क्या करता है, इकट्ठा करता रहता है, इकट्ठा करता रहता है, इकट्ठा करता रहता है। कबीर जी कहते जितना उसने खाया, जितना उसने खर्च किया, केवल उतना उसका, बाकी सारा व्यर्थ चला गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नानक सिंह जी वचन किया करते थे, धन उतना तुम्हारा नहीं जितना तुमने कमाया, केवल उतना तुम्हारा जितना तुमने खर्च किया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हम यही गलती करते हैं, हम समझते सारा धन हमारा है। इसलिए महापुरुष कहते थे अपने हाथों से नेक काम में लगा जाओ, अपने हाथों से, क्योंकि अगर नेक काम में नहीं लगाया गलत जगह पे तो अपने आप लग जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, वहां लगाना नहीं पड़ेगा, वो अपने आप लग जाएगा। फिर वो वचन याद आए थे बाबा नानक सिंह जी के, जितने भी लोग ये करप्शन करते हैं ना, वो सोचते हैं हमारी पुश्ते खाएंगे बैठकर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नानक सिंह जी वचन करते थे अगर बच्चा लायक है कमाने की जरूरत नहीं, बच्चा नालायक है कमाने की जरूरत नहीं, लायक है खुद कमा लेगा, नालायक है तुम्हारा कमाया वो भी गवा देगा। इसलिए अपनी सोच, अपनी सोच, क्योंकि जो कर्म तू करेगा उसका लेखा तुझे देना पड़ेगा, खाने वाले को नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। रे मन लोभी सुन मन मेरे, मन लोभी सुन
मन मेरे रे मन लोभी सुन मन मेरे सतगुरु से दिन रात सदे सतगुरु से दिन रात सदे बिन सतगुर पच मुए साथ निगुरे गल जम फांसा है सतगुर पच मुए साथ निगुरे गल जम फांसा है बिन सतगुर पच मुए आवन जा घर से बोलिए धन गुरु नानक गुरु नानक पातशाह समझा रहे हैं कि जब तक तेरे अंदर लोभ है गुरु नानक पातशाह की बाणी है जो अभी सरवण की जब तक तेरे अंदर लोभ है तेरा आना जाना खत्म नहीं होगा घर से बोलिए धन गुरु नानक तू जन्मेगा मरेगा जन्मेगा मरेगा इस चक्कर से छूट नहीं पाएगा क्योंकि इस जन्म में मस्कीन जी समझाया करते थे कोई इस जन्म में रोज आके अब बूढ़ा हो गया है मन करता है कि कुछ बन जाऊं क्योंकि मन की तृष्णा नहीं मिटती मरने के बाद भी प्यार से बोलिए धन गुरु नानक अब कोई नाम जपता हो आदमी ध्यान देना बात को समझना अभी नाम जपने वाला नरकों में तो जा नहीं सकता नाम जपने वाला भूत की जोनी में भी नहीं जा सकता क्योंकि नाम जपता है अब कोई बंगला बनाया बहुत बढ़िया पर उसमें रहने से पहले मर गया प्यार से बोलिए धन गुरु नानक अब इच्छा है उस बंगले में रहने की अब क्योंकि नाम जपता है प्रेत योनि में नहीं आ सकता तो फिर जन्म लेना पड़ेगा उस बंगले में रहने के लिए जो हम इच्छा करते हैं उसे भोगने के लिए आना पड़ता है और लोभी इंसान की इच्छाएं कभी नहीं खत्म होती प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक इसलिए बाबा नंद सिंह जी बड़े कमाल के वचन किया करते थे कहते थे आपके किसी ने पैसे मार लिए आप उस पर केस करके बैठे हो कोर्ट में मुझे अपना पैसा चाहिए जब पीछे पड़े हो उसके मेरा धन दे वो नहीं दे रहा आप बोलते हो मैं लेकर रहूंगा अगर ये इच्छा रख के मर गए कि मैं लेकर रहूंगा उसे देने आना पड़ेगा पर तुझे लेने भी जाना पड़ेगा प्यार से बोलिए धन गुरु नानक ध्यान से विचार करना कहते थे जिनके देने हैं उन्हें उनके तो देकर आओ पर जिनसे लेने हैं उन्हें माफ कर दो माफ कर दो क्योंकि अगर ये इच्छा लेके मर गए उसे देने तो आना ही पड़ेगा तुझे लेने भी जाना पड़ेगा प्यार से बोलिए धन गुरु नानक
अगर जन्म मरण की इच्छा से मुक्त होना चाहते तो दान देने के बाद लेने की इच्छा मत रख कि मैं लाख रुपए दे रहा हूँ मुझे 10 लाख मिले 1 करोड़ मिले, क्योंकि अगर ये बात मन में रह गई कि दान इसलिए कर रहा हूँ कि मुझे वापस मिले तो वापस लेने आना पड़ेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वैदिक कुल के मुझे इस वक्त याद नहीं कितनी कुल थी, वो महापुरुष बाबा नंद सिंह जी के पास आए थे। बाबा नंद सिंह जी ने ज्ञान उनको दिया था, कहने लगे आपने पहले लाखों दान किए हैं, करोड़ों हैं इस वक्त आपके पास, इस वक्त आप करोड़ों दान कर रहे हो और वो लेने आना पड़ेगा, दान दो लेने की इच्छा खत्म कर दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अगर चाहते हो पितंबर वा के हृदय बसे, गुरु नानक के हृदय में बसना, चरणों में पाना, तो ये लोभ छोड़ना पड़ेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कबीर जी तो यहां तक कहते हैं, जब तक तेरा लोभ स्वर्ग को पाने का है तुझे गुरु के चरण भी नहीं मिलेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब लग मन बैकुंठ की आस, तब लग होए नहीं चरण निवास। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु के चरण स्वर्ग 100 स्वर्गों से भी बड़े, लाखों स्वर्ग हो जाए गुरु के चरणों जितना प्रेम नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, उससे तुलना नहीं। जब लग मन बैकुंठ की आस, जब तक तेरे मन में ये सोच है कि मुझे स्वर्ग चाहिए, गुरु के चरण नहीं मिलेंगे, इसका भी लोभ छोड़ दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और जो लोभ को छोड़ देता है साध संगत जी, सारी सृष्टि उसके चरणों में आके गिर जाती है, झुक जाती है। कोई लोभ को त्याग करके देखे, और इसका एक बहुत प्यारा ऐतिहासिक उदाहरण है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कोई लोभ को छोड़ दे, एक बड़ी प्यारी ऐतिहासिक घटना है। कौशाम्बी के राजा जित शत्रु विद्वानों का सम्मान करते थे। इस घटना को सुन लीजिए, बड़ा ज्ञान मिलेगा, गुरु नानक मेहर करें कि जो लोभ का त्याग कर देता है, अपने मन पे कंट्रोल कर ले गुरु की कृपा से, लोभ से ऊपर उठ जाए, क्या चमत्कार होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो कौशाम्बी के राजा जित शत्रु, जिसका नाम इतिहास में आया है, वो अपने यहाँ पे राज पंडित उसे बनाते थे। बहुत बड़ा ओहदा होता था राज पंडित का, कि सारा राज्य उसके आगे सर झुकाता था। जिसे 14 कलाओं का ज्ञान हो, 14 विद्याओं का महाज्ञानी हो, उसे बनाते थे। वो राज पंडित जी मर गए, मृत्यु हो गई, वो स्थान रिक्त है, खाली है वो पोजीशन। ढिंडोरा पिटवा दिया गया, कोई महाज्ञानी है तो आओ, उसका इम्तिहान लिया जाएगा। ज्ञान सिद्ध कर दिया अपना तो उसे ये पोजीशन मिल जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। लोग लाइन लगा के आने लगे, पर कोई भी काबिल ना बना। एक लड़का, एक यंग बालक, अपनी माता से कहता है मुझे राज पंडित बनना है, उसके लिए क्या करूं। माता समझाती है कि इसके लिए तुझे महाज्ञानी बनना पड़ेगा, विद्याएं को प्राप्त करना पड़ेगा। तो लड़का कहने लगा मैं क्या करूं, हम तो गरीब हैं। कहने लगी शहर में चला जा, उस राज्य में कौशाम्बी में, वहां पर फलाने गुरु हैं, बहुत ज्ञानी हैं, उनसे जाके ज्ञान ले, दिन भर मेहनत कर, कमाई कर, कहीं पर भी सो जाया कर, कोई झोंपड़ी में सो जाया कर, कहीं रास्ते में सो जाया कर, पर ज्ञान हासिल कर उस गुरु से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। माता चाहे तो बेटे को जो चाहे बना दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्या ज्ञान दिया माता ने, मेहनत कर, ज्ञान हासिल कर, महाज्ञानी हो जाएगा, तुझे पोजीशन मिल जाएगी। ये चला गया उस राज्य में, गुरु के पास जाके नतमस्तक हुआ, दिल से सेवा करता है वहां पर, बड़ा मन लगा के पढ़ाई करता है और दिन भर मेहनत करता है।
जो बचता है मुश्किल से कुछ पैसे बनते हैं जिससे एक वक्त भोजन खाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दो तीन दिन हो गए काम नहीं मिला, भूखा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु से शिक्षा प्राप्त करता है। गुरु ने पूछा, भाई तू इतनी मेहनत क्यों कर रहा है, तेरे मन की इच्छा क्या है? तो उसने कहा कि मैं राज पंडित की पोजीशन हासिल करना चाहता हूँ, वो रिक्त स्थान मैं भरूंगा, मैं ज्ञानी होना चाहता हूँ। तो गुरु ने समझाया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। गुरु ने बड़ा गहरा ज्ञान दिया। कहने लगे, ज्ञानों में ज्ञान, ध्यान देना सात संगत जी, विद्याओं में विद्या। एक गुण प्राप्त कर ले, लोभ का त्याग कर दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महाज्ञानों में महाज्ञान मैं तुझे दे रहा हूं। जिस दिन तेरा लोभ खत्म हो गया वो पोजीशन पाने का भी, उस दिन तू महाज्ञानी बन जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। विद्या प्राप्त कर, ज्ञान प्राप्त कर, पर ये सोच करने कि मुझे वो पोजीशन चाहिए कि मैं ही बैठूंगा। प्राप्त कर, किसी का भला हो जाए तेरे हाथ से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। विद्या प्राप्त कर, पर ये सोच के कि मैं दूसरों को विद्या दे सकूंगा, दूसरों का भला कर सकूंगा। जिस दिन तेरे मन में विचार ये आ गया, लोभ खत्म हो गया, सारी सृष्टि तेरे आगे झुक जाएगी। लोभ का त्याग कर दे, कुछ बिना मेहनत के कुछ पाने को मिले मत लेना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु ने ये ज्ञान दिया उसे। समय निकलता गया, दो तीन दिन हो गए, भूख लगी है, खाने को नहीं मिला। किसी ने कहा, जब कौशाम्बी का जो राजा है उसका एक उसूल है कि सुबह सुबह सबसे पहले वो जिसे देखता है राजमहल के बाहर, उसे दो सोने की अशर्फियां देता है, वो स्वर्ण मुद्राएं देता है। तूने दो तीन दिन से कुछ नहीं खाया, जा चले जा सुबह सुबह, शायद तू पहला आदमी हो और राजा तुझे सोने की मुद्राएं दे दे, कई दिनों का तेरा खाना बन जाएगा। इसने सोचा, मुझसे पहले कोई दूसरा ना पहुंच जाए, ये रात को ही पहुंच गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब आधी रात को पहुंच गया, सैनिकों ने समझा ये चोर है, पकड़ लिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक कि आधी रात को क्या करने आया। अब राजा के सामने पेश किया गया। राजा ने सवाल पूछा, वे क्यों चोरी करने आए थे? कहने लगा, मैं चोर नहीं हूं, मैं तो विद्या प्राप्त करने के लिए अपना गांव छोड़कर इस राज्य में आया हूँ, फलाने गुरु के पास विद्या प्राप्त कर रहा हूँ। मेहनत करता था, मजदूरी करता था, खा लेता था एक समय दिन में, पर दो तीन दिन से काम नहीं मिला, भूखा था, तो सोचा आप दो स्वर्ण मुद्राएं देते हो, इसलिए रात को आ गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। राजा बड़ा प्रसन्न हुआ इसे देख करके, एक जवान लड़का है, मेहनत करना चाहता है, विद्या अब हासिल करना चाहता है, ज्ञान हासिल कर रहा है और मेहनत करके। तो राजा प्रसन्न होकर कहने लगा, एक रकम मन में सोच ले, मैं तुझ पे प्रसन्न हूं, एक रकम मन में सोच ले, कितनी चाहिए एक बार बता दे, उतनी दे देता हूं, आराम से विद्या प्राप्त कर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब ये सोच में पड़ गया, दो सुवर्ण मुद्रा लेने आया था सात संगत जी, सोच में पड़ गया। राजा कह रहा है कि मांग ले, कितना मांगना है एक बार? कहने लगा, 100 मांग लेता हूँ। फिर रोका मन को, नहीं नहीं 200 मांग लेता हूँ, 1000 मांग लेता हूँ, 10,000, 50,000, 1,00,000, 2,00,000, मन रुक ही नहीं रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 10-15 मिनट हो गए, मन को समझाया, गुरु की ज्ञान याद आया कि मुफ्त में मिली हुई चीज मत लेना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। कि यहाँ तो मन ठहर ही नहीं रहा, लोभ का तो कोई अंत ही नहीं है, दो स्वर्ण मुद्रा लेने आया था, 2,00,000 मन में सोच ली, वो भी कम लग रही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु का ज्ञान ध्यान में आया कि बिना मेहनत के किसी की दी हुई कोई चीज मत लेना, जब तक तूने उसके लिए मेहनत ना की हो। लोभ का त्याग करेगा सारी सृष्टि झुक जाएगी। और इसने राजा से कह दिया, राजन मुझे कुछ नहीं चाहिए,
कुछ भी नहीं, क्योंकि जो तू मुझे दे रहा है मैंने इसके लिए मेहनत तो की ही नहीं, मैं कैसे ले लूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। राजा इसके इस लोभ का त्याग करते हुए देख के, लोभ से रहते हैं ये, ऐसा सच्चा इंसान ये तो राज पंडित होना चाहिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। राजा ने उस वक्त उठकर इसे माथा टेका, कहने लगा आज से आप मेरे गुरु राज पंडित हो, और उस कुर्सी पर बिठा दिया, सबने इसके आगे सर झुका दिया। तब उसे गुरु के वचन याद आए, जिस दिन तू लोभ का त्याग कर देगा, बिना मेहनत के कुछ लेना छोड़ देगा, सारी दुनिया तेरे आगे झुक जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पैसा बहुत लोग कमा लेते सात संगत जी, इज्जत हर कोई नहीं कमा पाता। रिस्पेक्ट लोग किसकी करते हैं जरा विचार करो, रिस्पेक्ट लोग उसकी करते हैं जो लोभ नहीं करता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। रिस्पेक्ट आदमी उसकी नहीं करता जो बार बार आके कुछ मांगे, रिस्पेक्ट आदमी उसकी नहीं करता जो बात घुमा के मांगे, रिस्पेक्ट उसकी करता है पता है ये मांगने नहीं देने आया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और ये वाणी कह रही है, गुरु अर्जन देव जी महाराज समझा रहे हैं कि अगर तूने लोभ का त्याग करना है तो एक ही तरीका है, बातों से नहीं होगा। मैं यहां पर बैठ के आपको कहूंगा कि लोभ छोड़ दो, आप छोड़ दोगे, मैं ऐसा नहीं होगा, एक ही तरीका है। वाहे गुरु, वाहे गुरु, वाहे गुरु, वाहे गुरु, मेरे मन लोभी सुन मन मेरे, सतगुरु से दिन रात सदे, सतगुरु से दिन रात सदे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु नानक मेहर करे, सतगुरु सेव दिन रात सदेरे, दिन रात हर वक्त हर वेले गुरु के शब्द से जुड़ जा, यही एक तरीका है लोभ को खत्म करने का। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और ये बातों से नहीं होगा, दिन रात जपने की दात केवल उसे मिलती है जो अमृत वेला संभालते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। रे मन लोभे सुन मन मेरे, मन लोभी सुन मन मेरे, रे मन लोभे सुन मन मेरे,
मन मेरे सतगुरु से दिन रात सदे रे सतगुरु से दिन रात सदे धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक पातशाही दसवीं कवियो बाच बेनती चौपाई अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो व्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो आप हाथ दे मोए बचावो सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब है करतारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब रन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना क्या जो पर जाओ सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है चुन चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नुवरी है हो जो सदा हमारे पछा यस तुझ जो करियो रचा राख ले मोय राखण हारे साहिब संत साहिब प्यारे दीन बंद दुष्टन के हंता हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर विष्ण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जवन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जवन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छन उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिने आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्टि कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान कट कट के पट पट की जान जब उदकर्क करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क करत कब सब जेते बदन श्रेष्ठ सब दार आप आपने बोझ उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभ तांका मूढ़ उचार तो भेदा को पेव न पाप भेदा तांको कृपान अनुमान महा मूढ़ कछ भेद न जाने महान देव को कहत सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप अपनी बुद्ध है जेती तो पेन पेन तो ते तुमरा लखा न जाए पसारा कुछ सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा रंग पयोराव कई कोपा अंडज जेरज से तज कीनी कुछ खान बहो रच दीनी कहूं कोल राजा अब बैठा समट पे उस
संकरे बैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आदि जुग आदि स्वरूप से अंभव अब रक्षा मेरी तुम करो करो दुष्ट जिते उठवते उत पाता सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तव सरणी परे के दुष्ट दुख तव मरे उर्क जवन पग परे तिहारे के तुम संकट सब तारे जो कल को एक बार ते है आके काल निकटने है रक्षा होई ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्टन जाए निहारो आके ताप तनक मोहरो और तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छे सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोक ते रहा खड़ग के तुम्हें शरण तिहारी हाथ दे ले ओ बारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोक ते ले ओ बचाई खड़ग के तुम्हें शरण तिहारी हाथ दे ले ओ बारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट दुख ते ले ओ राम कली महला तीजा आनंद क्यों कार सतगुर प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुर का पाया से जिसे की मन वजिया बाधाया राग रतन परवार परिया शब्द गावन आईया सारना अंगीकारो करे तेरा कार्य सब सवारना साचे साहिबा क्या नहीं कर तेरे घर ता तेरे सब कुछ है जिसे सोपारे सच्चे सैल क्या नाई घर तेरे साचा नाम मेरा आधारो साचा नाम मेरा आधार सच नाम आधार मेरा जिन भुक्का सब गवाइया करसान सुख मन आए वस्या जिन इच्छा सब पूजाइया साचा नाम मेरा आधार घर सभागे घर सभागे सबद बाजे कला ज करतारिया पंज दूत बस कीते काल कंटक मारिया मन सुनो बड़बागी हो सगल मनोरथ पूरे पार ब्रह्म प्रपाया उतरे सगल सूरे पुनी
ਪਵੇ ਸਤਿਗੁਰ ਰਿਆ ਭਰਪੂਰੇ ਬਿਨਵੰਦ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ ਵਾਜੇ ਅਣਹ ਧੁਰੇ ਸਲੋ ਪਾਉਣ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਂ ਆਈਆਂ ਵਾਚੇ ਧਰਮ ਹਜ਼ੂਰ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਕਿਓ ਖੇਤੀ ਛੋਟੇ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। ਨਮਃ ਸ਼ਿਵਾਯ।
शिव जी सदा जय गुरु जी की।